चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, अगर आपका भी टेक्नो फ़ोन है तो अगर आपको फ़ोन में भी स्पीकर प्रॉब्लम है, अगर टेक्नो फ़ोन है या टेक्नो पोवा, टेक्नो स्पार्क, टेक्नो 6, आपको सिर्फ कोई भी फ़ोन हो, अगर टेक्नो का फ़ोन है तो आप सेटिंग से सिंपल ही तरीका से आप स्पीकर को ठीक कर पाएंगे दोस्तों। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि स्पीकर को कैसे आप ठीक कर पाइएगा और बिना आपको दुकान में जाते हुए, और सिर्फ आप अपने सेटिंग से ठीक कर पाइएगा और अपने आप को खुद से ठीक कर लीजिएगा दोस्तों। तो दोस्तों, इससे पहले आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए दोस्तों। आप लाइक कर देते तो हमारे काफ़ी मनोबल बढ़ता है वीडियो बनाने में दोस्तों। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिएगा प्लीज़ दोस्तों। इतना आप तो कर भी सकते हैं दोस्तों। आगे चलने के लिए सबसे पहले आपको अपना सेटिंग ओपन कर लेना है दोस्तों। और सेटिंग ओपन करने के बाद जैसे मैंने अपना सेटिंग ओपन किया और इस तरह से आपको ट्रिक आते हैं। जो पहले तो आपको क्या करना है कि आपको साउंड वाले ऑप्शन में, साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है दोस्तों। जैसे उस वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करते हैं तो इसके बाद आपको पहले तो पूरा आपको साउंड देख लेना है। जो कि साउंड यहाँ पर सब आप यहाँ पर देख लेना है, सब कुछ यहाँ पर साउंड वुड देख देने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है कि सब कुछ आपको देख लेने के बाद यहाँ पर आपको सिंपली से आ जाना है। और आ जाने के बाद साउंड वाले ऑप्शन में आपको पूरा डिटेल देख लेना है, क्योंकि आपका सब कुछ फुल होना चाहिए। और यहाँ पर आपको कुछ अच्छा सिस्टम मिल जाते हैं नीचे की, तो आपको ये सब सिस्टम आपको ऑन कर लेना है दोस्तों। और यहाँ पर बैक आ जाने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाते हैं एक्सेसिबिलिटी, इस पर ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है दोस्तों। एक्सेसिबिलिटी पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपको सामने एक और ऑप्शन आ जाता है जो कि वॉल्यूम की शॉर्टर आपको मिल जाते हैं। तो क्या करना है, सबसे पहले आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है दोस्तों। नीचे आ जाने के बाद यहाँ पर आपको वाइब्रेशन रिंगटोन का मिलता है, तो आपको यहाँ पर ऑन रखना है ये वाले ऑप्शन, और इसको आपको ऑफ कर देना है दोस्तों। और ऑफ कर देने के बाद यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन मिलता है मोनो ऑडियो, जो कि यही सबसे इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि आवाज़ में आपको अच्छा करने के लिए या आपको आवाज़ सही करने के लिए सबसे पहले तो आपको, अगर फ़ोन में स्पीकर ख़राब हो चुका है दोस्तों, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको मोनो ऑडियो ऑन कर देना है दोस्तों। मैंने मोनो ऑडियो ऑन कर दिया। ऑन करने के बाद आपको लेवल के हिसाब से, जैसे कि अब लेफ्ट राइट होने लगा मेरा, तो यहाँ पर क्या करना है, आपको राइट की तरफ आपको बढ़ाते जाना है और आपको सॉन्ग पहले प्ले कर लेना है। और प्ले करके सुनते समय आपको राइट की तरफ बढ़ाते चल जाना है दोस्तों। मैं आपको सॉन्ग सुना के नहीं बता सकता हूँ, क्योंकि मैं वीडियो बना रहा हूँ, इस कारण मैं आपका अपना सॉन्ग रहता तो मैं आपको सुना सकता था, लेकिन मैं सॉन्ग नहीं सुना सकता हूँ क्योंकि कॉपीराइट भी आ सकता है मैं सॉन्ग सुनाऊंगा तो आपको। तो दोस्तों, तो आप अपना हिसाब से आप सॉन्ग सुनकर आप अपने हिसाब से लेवल सेट कर सकते हैं दोस्तों। तो आप काफ़ी करके पहले तो राइट आप करना है, आप ज़्यादा करके राइट ही सेटिंग पर अच्छा रहता है। और आपको सॉन्ग सुन लेना है, कट करके आपको सॉन्ग सुनना है, और सॉन्ग सुनने के बाद यहाँ पर आपको देख लेना है। और देख लेने के बाद यहाँ पर फिक्स हो जाए दोस्तों, तो आपको क्या करना है, इसको ऑन ही रहने देना है, आपको ना कि ऑफ करना है, आपको ऑन ही रहने देना है। और यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है जो इसको आपको, आप चाहे तो इसको ऑन भी कर सकते हैं, आप चाहे तो आप ऑफ भी कर सकते हैं। इससे आपको कोई लेना देना मतलब नहीं है। आपको, आप समझ रहे होंगे कि ये क्या है दोस्तों। तो उससे आपको कोई लेना देना नहीं है, आपको ऑन ही रहने देना है दोस्तों। तो आपको ऑन करने के बाद आप सुनिएगा आवाज़, तो आपको काफ़ी चेंजेज आवाज़ आएँगे और काफ़ी बेहतर आवाज़ आएँगे और आपको साउंड भी अच्छा मिलेगा दोस्तों। तो वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं हम अगले वीडियो में।